शेर को अगर ड्रैगन के साथ मिला दिया जाए तो वे कितने खतरनाक दिखेंगे। चलो देखते हैं। नंबर 1, भेड़िया प्लस चमगादड़। नंबर 2, बुल प्लस चीता। नंबर 3, सार प्लस स्नेक। और लास्ट वाला तो इससे भी बड़ा खतरनाक है, मगर उससे पहले बेटा मुझे इग्नोर मत करना। आज जो भी इस वीडियो को एक लाइक करके सब्सक्राइब करेगा उसको 2 घंटे में खुशखबरी मिलेगी। यकीन ना हो तो करके देख लो और जाते जाते कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिख देना। नंबर 4, शेर प्लस लोमड़ी। Traga essa puta gigante safada, senta malvada, quica malvada.